We are live. We are live from the Rover Vibes. The लोग जैसे जैसे जुड़ना शुरू होंगे हम अपना सेशन शुरू करने वाले हैं जल्दी ही. वेटिंग फॉर द ऑडियंस. Hi, Sony ma'am. Hi, Sony ma'am. How are you? तो अभी हम सेशन शुरू करने वाले हैं अपना. तो ऑडियंस का वेट कर रहे हैं जिनके लिए हम शुरू करने वाले हैं, जिनके डिमांड पे हम इंटरनेशनल न्यूट्रिशनिस्ट को लाइव सेशन में लाए हैं. I see the people online. Can you guys tell us if you can hear us? Can you guys hear us? आवाज आ रही है? कमेंट में प्लीज बताइए आप सभी को अगर आवाज आ रही है हमारी, क्लियर आवाज आ रही है हमारी, कोई इको प्रॉब्लम या कोई अनोइंग वॉइस तो नहीं आ रही है यहाँ. Okay, we have some people here. I am good. Yes, you can hear us. Hi, everybody. I am Samara, your life coach. This is Rahul, your fitness coach. We are on the Rover Vibes, which is a fitness, wellness, and lifestyle solutions. It's a channel that we are streaming today. And as you know, that the nutrition week is going on, which is called the Happy Nutriment Week. No echo. Thank you so much, ma'am. Thanks for confirmation. Thank you. So we are good. Satyajit is also there, and you will be able to see him in some time. Satyajit, can you hear us? Oh yes, yes, very well. Okay, he's there. Hi. Yeah. Hi. Okay, so we just want to tell the viewers about the Nutriment Week, which is going on. This week is specifically for nutrition. And since you know, from the last 2-3 months, everybody's lifestyle has been changed because of the crisis. People are not able to do things that they were doing for their fitness and nutrition for a very long time. So this week was focused on, you know, getting you into the right habits. So we had a few, one webinar about 2-3 days ago. And today we have with us Mr. Satdeep Dash. He is... Also, he has his own channel, which is Fitter You, if I'm right. Right. So he's going to talk a little bit about his brand, and he's an international nutritionist. He's also a holistic health coach. So I'm going to ask Satyajit to introduce himself a little bit and tell us about Fitter You. All right. Thank you, Samara and Rahul, for inviting me. Fitter You is a brand which is this brand has started accidentally, I would say. Because I came to this wellness space sometime in 2016 by chance. मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं एक wellness, एक corporate बंदे से, एक corporate professional छोड़ के आज मैं 100% एक wellness और health related चीजें करूंगा. ये सारे चीज तब हुआ जब मैं अपने आप को 20 साल corporate life के बाद अपने आप को एक ऐसे जगह पे पाया
जहां पे मैं वेट वाइज तो 110 किलो का हो गया था, बॉडी फैट परसेंटेज वाइज ऑलमोस्ट नियरिंग 40%, बट इसके साथ साथ वो सारे जो मेटाबॉलिक हेल्थ इश्यूज होती है आज की तारीख में, लाइक एब्डोमिनल ओबेसिटी तो है ही है, डायबिटिक, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, एंड देन द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज द फैटी लिवर। लोगों में फैटी लिवर होती है लेकिन लोगों को पता भी नहीं होता है। अब मेरा ग्रेड 2 फैटी लिवर हो गया था, सो दैट इज व्हेन आई स्टार्टेड रनिंग अराउंड डॉक्टर्स एंड ऑल, एंड आई स्टार्टेड फॉलोइंग ऑल द स्टैंडर्ड मेडिकल एडवाइसेस एज वेल एज यू नो, जो एक हमारा टिपिकल वेट लॉस माइंड सेट होती है, जिम जाओ तो घंटों ट्रेडमिल में दौड़ते रहो। और ये सारा चीज करने के बाद मुझे ऐसे कुछ खास बेनिफिट्स नहीं हुआ, वेट लॉस तो थोड़ा बहुत हुआ है, लेकिन मेरा जो मेन क्रॉनिक इश्यूज थे वो सॉल्व नहीं हो रहा था। एंड दैट इज व्हेन लेट 2015 आई जस्ट थॉट टू डीप डाइव इन टू द न्यूट्रिशन साइंस, एंड बिलीव मी द मोमेंट आई स्टार्टेड फॉलोइंग दिस वेबसाइट्स एंड स्टार्टेड रीडिंग ऑल दिस बुक्स ऑफ ऑल द वेलनेस एक्सपर्ट्स एंड ऑल, आई समहाउ फेल इन लव विद दिस सब्जेक्ट एंड आई इमीडिएटली एनरोल्ड माइसेल्फ टू अ इंटरनेशनल स्पोर्ट्स न्यूट्रिशन सर्टिफिकेशन कोर्स। And yeah, that is how I transformed myself. And while my transformation was going on, I started influencing people around me. And with whatever knowledge I used to share, they started getting benefit out of it. And that is how the Fitter You started. Great. Good to know. It's good to know because, again, you know, I sort of relate to it. I was in learning and development for almost 14 years, been a very long time. And, you know, somewhere down the line with things coming up in my life, you know, I had to put that aside for some time. But when I came back, I realized that, you know, even health is more important than what you're doing as a career, because you will be able to sustain any job for that matter once you are physically, mentally fit. And that is when even I switched to this thing and I did not go back to the same corporate world. I also started on my own. So I sort of relate to your journey there. So, matlab samajh ke acha lagta hai ki hamare jaise log, I think logo ko zarurat hai. इसी जर्नी के बीच में मिला, मेरी भी जर्नी कुछ ऐसी ही रही। मैं भी इंजीनियर था गलती से, इंजीनियरिंग मैंने की, लेकिन जब मैंने इंजीनियरिंग करी तो मुझे पता चला कि इंजीनियरिंग में मैं वही जॉब करता रहूंगा, सुबह ये किया शाम को हो गया, सुबह ये किया शाम को हो गया, घर चला गया सो गया। लेकिन फिर जब मैंने ध्यान दिया कि यार मैं तो फिटनेस में काफी अच्छा हूँ, लोगों को गाइड बहुत अच्छा कर रहा हूँ, मैं काउंसलिंग बहुत अच्छा कर रहा हूँ, तो मैंने घर वालों को कन्विंस किया कि मैं करियर स्विच करना चाहता हूँ फिटनेस में। और उस फिटनेस में करियर स्विच मैं स्पेशली इसलिए करना चाहता था खुद की वजह से, लेकिन जब मैंने खुद के लिए वो करियर स्विच किया तो उससे लोगों का भी इतना फायदा हुआ, जिसकी मतलब बहुत सारे टेस्टिमोनियल्स हैं जिसकी वजह से, और जिसकी वजह से मैं 8 साल से मतलब इस में हूं और मैं आज यहाँ पे हूँ और आपसे जुड़ा हुआ हूँ। That's right. So about a fitter you, now you know, introduction is also a little this thing when you know it came to me that you know you're a holistic health coach also. So I wanted to know, see, nutritionist, I understand he's one sitting right here. So, and I was told that, you know, you have done your certification from South Africa, if I'm not wrong. Absolutely. See, sports nutrition तो हो गया, ये weight loss, fitness, ये सब के लिए। But you know, during my journey, when I started talking to people, उनको मदद करते करते, मैंने एक चीज देखा, लोग जो लोग फिटनेस की तरफ ध्यान देते हैं या जिसको समझ है, वो लोग कहीं ना कहीं पे दे आर इनटू गुड हैबिट्स, ओनली थिंग इज उनको थोड़ा एक मेंटर की जरूरत है। बट देर आर यू नो मेजोरिटी ऑफ पीपल, दे डू नॉट नो दे आर नॉट हेल्दी, दे आर सिक, पीपल डू नॉट नो दे आर डूइंग वेरी बैड इन टर्म्स ऑफ देयर मेटाबॉलिक हेल्थ। एंड लोग खाली एक ही चीज के पीछे भागते हैं, वेट लॉस वेट लॉस वेट लॉस। वेट लॉस एक बहुत छोटा सा कंपोनेंट है मेटाबॉलिक हेल्थ का। आपको आपका बाकी जो 10-15 कंडीशन है उसको अगर ठीक करोगे, वेट लॉस अपने आप होगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो मेरे पास आता है उनको मैं सबसे पहले करेक्ट करता हूँ, इट इज नॉट वेट लॉस, इट इज फैट लॉस एंड गेटिंग इनटू द राइट शेप। राइट, एब्सोल्युटली राइट। ठीक है, तो वही, अब वेट लॉस लोग सुन के बड़ा इंप्रेसिव लगता है, अभी किसी से बोलते हैं वेट लॉस करना है, मेरे पास बहुत सारे क्वेरीज भी आती है, मेंबरशिप भी आते हैं इस तरह से कि हमें वेट लॉस करना है, लेकिन उनको जब ये बताते हैं, जैसे कि मैं एक इंसिडेंस बताता हूँ, मेरी दादी जो है वो बीमार पड़ी थी, जो कि अब मतलब फिलहाल अभी नहीं है, तो वो बीमार जब पड़ी थी तो उनका 8 दिन में
7 से 8 kg वेट लॉस हुआ था, क्या वो अच्छा है? बिल्कुल नहीं, लेकिन वेट तो लॉस हुआ है। वो बिल्कुल बेकार है, उनका मसल मास ड्रॉप हुआ है, उनका वाटर लेवल ड्रॉप हुआ है, उनकी बॉडी में जो भी न्यूट्रीमेंट्स थे वो सारे ड्रॉप हो गए हैं, जिसकी वजह से उनकी बॉडी अपना मसल मास इतना ड्रॉप कर चुकी है और वो वेट लॉस में जा रहा है, लेकिन फैट बॉडी पे वैसे का वैसा ही है। देख वो और ज्यादा मोटे रहे हैं, ठीक है, तो वो चीज ठीक नहीं है। तो लोगों को ये समझना पड़ेगा कि वेट लॉस पे जाना है या फैट लॉस पे। तो फैट लॉस हमेशा हेल्दी होगा और हेल्दी ही होना चाहिए, और वेट लॉस पे जब आप जाते हैं तो वेट लॉस तो बीमार का भी हो जाता है। तो ये चीजें जाननी पड़ेंगी दोनों को, ठीक है। जो भी हमसे क्वेश्चन पूछते हैं वो क्वेश्चन खुद से ही करेक्ट करें। करेक्ट, इसी पॉइंट पे मैं ऐड करूंगा जी। हाँ, यही पे please, please एक, मेरा मेरा खुद का ही एक्सपीरियंस एक शेयर करूंगा। मेरा जो मैक्सिमम वेट था 110 किलो का था, जब मेरा ट्राउजर साइज 40 साइज हुआ करता था, ठीक है। फिर मैं मेरा वेट लॉस फैट लॉस की जर्नी शुरू किया एंड 8 महीने में करीब करीब 27 किलो वेट कम हुआ, लेकिन 27 किलो वेट करते करते वो मेरा बिलो 80 आ गया, 78 kg आ गया। तभी भी अगर हम जो BMI स्केल को लेके सब पागल रहते हैं कि मेरा टारगेट वेट से इतना दूर हूं, इतना दूर हूं, तो मैं काफी दूर था उसके बावजूद 78 जाने के बाद। एंड मैंने देखा कि मेरे को टारगेट वेट पहुंचने के लिए और 10 किलो लूज करना है, लेकिन बाय दैट टाइम आई वाज फीलिंग सो सिक, मेरा मसल जबरदस्त लॉस हो रहा था। एंड वहां पे मैंने एक कोच हायर किया उस टाइम में, और मुझे लगा हियर आई नीड समवन टू गाइड मी इन टर्म्स ऑफ फिटनेस। सो फिर मैंने ज्वाइन किया, और मुझे न्यूट्रिशन का नॉलेज होने के बावजूद भी, चाहे आज सचिन तेंदुलकर जैसे लोगों को भी कोच की जरूरत है, ठीक उसी तरह इवन आफ्टर हैविंग ऑल द नॉलेज अबाउट न्यूट्रिशन एंड फिटनेस, मैंने कोच हायर किया और उनके अंडर में काम किया। एंड बिलीव मी 78 से 2 साल में आई नाउ रीच 88 kg विथ अ ड्रीम ऑफ क्रॉसिंग 90 डेफिनेटली, एंड मे बी कभी 100 किलो का मैं फिर बनूंगा। तो अब जो वेट आपका गेन हो रहा है, तो लोगों को ये समझाइए कि वेट आपने जो कम किया और जो अब वेट बढ़ रहा है उसमें डिफरेंस right. क्या है, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस था? एब्सोल्युटली सी, लोगों को यह समझने की बहुत जरूरत यह है, वेट आ कहां से रहा है? आप मुझे सुन पा रहे हैं? हेलो, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? Am I connected? Hello.
Yes, sorry for the interruption. Yes, we're very sorry. Thanks to the internet. Can you see us now? Satyajit, can you hear us? Yes, yes, very well, very well. Okay, great. So we were talking about the Nutriment Week. We were talking about you, your brand, your journey. And, right. You know, let's, you were talking about nutrition science as how you see it best, you know, in day-to-day life. So before we get into it, I want to ask you one more thing. That is, what is your view on a healthy lifestyle? Wow. So that is, in fact, one of my very favorite questions. You know, healthy lifestyle is very relative for different people. But मैं जहाँ पे खड़ा होके आज healthy lifestyle को देखता हूँ, it is basically on top of four major pillars. Okay, और ये जो four major pillar है, let me name them one by one. One is your sleep, most ignored thing by every human today. Okay, the second is stress free life. अब ये समझ में आता है कि स्ट्रेस फ्री सबको रहना चाहिए, बट विद द काइंड ऑफ लाइफस्टाइल वी आर लीडिंग देयर विल बी सम स्ट्रेस, बट इम्पोर्टेंट वो नहीं है. इम्पोर्टेंट ये है कि आर वी एक्नोलेजिंग दैट वी आर अंडर स्ट्रेस, बिकॉज जब तक आप एक्नोलेज नहीं करोगे तब तक आप अपने आप को डिस्ट्रेस करने की कोशिश नहीं करोगे. तो यू हैव टू लीड ए स्ट्रेस फ्री लाइफ, एज मिनिमम स्ट्रेस एज पॉसिबल. यू नीड टू काम योर सेल्फ डाउन एंड स्लीप. उसके बाद जो दो चीजों है, ये 90% जनता को मालूम है. एक है मूवमेंट. मूवमेंट इज योर मेडिसिन, जो कि कुछ नहीं है, आपका जो एक्सरसाइज है. लेकिन एक्सरसाइज बोलने से बहुत लोगों को डर लगता है, सो दे डोंट लाइक टू डू एक्सरसाइज. ओके, सो इट इज नॉट एक्सरसाइज, इट इज मूवमेंट, दैट्स द मेडिसिन. एंड द फाइनल थिंग इज द थिंग दैट यू पुट इनसाइड योर माउथ, बिकॉज दैट इज व्हाट इज कंप्लीटली कंट्रोलिंग योर बायोकेमिस्ट्री इनसाइड योर बॉडी. सो इट इज योर न्यूट्रिशन, इट्स योर फूड. प्रॉब्लम क्या है, आज लोग क्या करते हैं, एक कंपोनेंट को एड्रेस करते हैं, कोई दो को करता है, लेकिन आपको ये चारों कंपोनेंट को जब बैलेंस करके एड्रेस करना है तभी जाके आपका एक सॉलिड लाइफस्टाइल बनेगा. नहीं तो, और एक बहुत रिसेंट में स्टोरी बताऊंगा, यू नो देयर आर पीपल वेरी यंग सीईओ, ओके, दे आर इनटू जिमिंग, दे आर हैविंग ग्रेट बॉडी, दे ईट वेरी हेल्दी फूड, लेकिन 35 साल 40 साल में हार्ट अटैक में डेथ हो जाता है. क्यों? Because they are overloaded with stress and they compromise with their sleep. So, ये है, हमें समझना पड़ेगा. This is what is lifestyle is all about. I think so. What you're trying to say is जो lifestyle है, fitness, nutrition अपनी जगह, but sleep is very important. That is rest and recovery, right? Yeah. And the second point that you made was the stress levels that we have. Absolutely. And when we think about that, abhi jo situation chal rahi hai, ab jaise unlock is going on, the things are getting back to a normal track. And beech mein jo period aaya tha, wahan par humne dekha logon ke stress levels bahut increase ho gaye the. So what right. kind of tips that you want to give people that, you know, ki kya karna chahiye? I think kuch log abhi bhi usi mode mein hain, jo us cheez se bahar nahi aa pa rahe, jinko impact zyada pada hai. So what is your thought on that? एक चीज तो सबसे इंपॉर्टेंट है, हमें बहुत ओपन माइंडेड होना पड़ेगा और रियलिटी को एक्सेप्ट करना पड़ेगा. यस, लॉकडाउन स्ट्रेस या फिर हम जो वर्क फ्रॉम होम का अलग ही स्ट्रेस है. एंड जिनको खास करके आदत है बाहर घूमना और बाहर में लोगों से मिलना, बातें करना, सो वंस यू नो अपने आप को ऐसे चार दीवारी के अंदर रख लेते हो एंड यू जस्ट टॉक विथ योर फैमिली, और देर आर पीपल हु इवन डोंट टॉक टू देयर फैमिली, सो स्ट्रेस बिल्ड होगा. लेकिन इसको डिस्ट्रेस करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, इन दिस लिमिटेड सिचुएशन यू नीड टू फाइंड अ पैशन. देयर आर मेनी पीपल जो एक अच्छी किताब पढ़ने की सोच रहे हैं लेकिन सोच वो उसको पढ़ नहीं पा रहे हैं बिकॉज लैक ऑफ टाइम. इसको इस्तेमाल करिए. म्यूजिक को बहुत लोगों को पसंद है, किसी को गिटार सीखना, किसी को फ्लूट सीखना, किसी को ऑल दोज म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीखना, तो ये सारे चीजें है. पेंटिंग हो गया फॉर दैट मैटर, कुछ एक जो इंडोर स्पोर्ट का है भी हम हॉबी हम कर सकते हैं जो हम नहीं कर पा रहे हैं, छूट गया है हमसे. सो दीज आर वेरी देयर आर वेरियस वेज एक्चुअली टू रिड्यूस द स्ट्रेस लेवल. तो बेसिकली हम जो बात कर रहे हैं, ये रिड्यूस ये स्ट्रेस लेवल, ये कॉर्टिसोल से रिलेट करता है. बिल्कुल, एब्सोल्युटली. तो ये कॉर्टिसोल को बैलेंस करने के लिए बहुत सारी चीजें होती हैं,
उनमें से एक चीज आती है न्यूट्रिशन, आई एम राइट? एब्सोल्युटली 100%. And before you guys start off, I want to say, please tell people what is cortisol. Not everybody knows what is cortisol, so please. तो कॉर्टिसोल बॉडी में एक हार्मोन होता है जो हमारे स्ट्रेस लेवल, हमारी हैप्पीनेस, हमारे स्ट्रेस लेवल को अप एंड डाउन करने में उसका बहुत बड़ा रोल होता है, मेजर रोल होता है. तो उसको हम कॉर्टिसोल कहते हैं. वो अप भी होता है और डाउन भी होता है. लेकिन जब होता क्या है, लेकिन जब उसको डाउन होना होता है, हमारी कंडीशन ऐसी होती है कि उस टाइम वो अप हो रहा होता है, और जिस टाइम उसको डाउन अप होना होता है उस टाइम हम डाउन लेके जाते हैं बिकॉज ऑफ स्ट्रेस लेवल इतना ज्यादा होता है. तो उसको एक तरह का हार्मोनल डिसबैलेंस भी कहते हैं, सिंपल सी लैंग्वेज में बताएं तो. ठीक है, तो अगर आपका न्यूट्रिशन अच्छा रहेगा तो आपका आपको बहुत हेल्प मिलेगी कॉर्टिसोल लेवल को मैनेज करने में, स्ट्रेस लेवल को मैनेज करने में, सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो. एम आई राइट सर? एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. इस यहीं पे मैं और ऐड करूंगा एक चीज कि देखो, स्ट्रेस पूरा नहीं है, हर चीज का एक रेंज होता है. जैसे शुगर लेवल एक होता है कि बहुत ज्यादा हाइपरग्लाइसेमिक नहीं होना चाहिए या हाइपोग्लाइसेमिक नहीं होना चाहिए, वो रेंज के अंदर रहना चाहिए. ठीक उसी तरह सर्टन स्ट्रेस आर गुड, वी परफॉर्म बेटर अंडर स्ट्रेस. एग्जाम का स्ट्रेस होता है तो हम अच्छे परफॉर्म करते हैं. अगर हम एक कहीं पे परफॉर्मेंस देने जा रहे हैं या अच्छे स्पीच देने जा रहे हैं, उससे पहले एक जो बटरफ्लाई इन द स्टोमक होता है वो एक स्ट्रेस ही है, विच इज रियली गुड. बट हम उसको कितना ऊपर या कितना नीचे लेके जाते हैं, दैट डिसाइड्स. एब्सोल्युटली राइट. ठीक है, तो बाकी इसी चीज को लेके लोग क्या करते हैं, न्यूट्रिशन खुद से ही कुछ ना कुछ बनाने लग जाते हैं बिना एक मतलब. उनको मालूम है कि वो फिटनेस कोच नहीं है, वो किसी तरह के न्यूट्रिशनिस्ट नहीं है, इनफैक्ट डाइटिशियन भी नहीं है. लेकिन तो वही चीज मैं कह रहा हूं, अगर खुद भी बनाते हैं तो ये कितना इंपॉर्टेंट है एक कॉमन पर्सन के लिए कि न्यूट्रिशन की नॉलेज हो, ये कितना इंपॉर्टेंट है. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. अब यहां पे मैं एक चीज बताऊंगा, हम स्कूलों में ज्योग्राफी पढ़े हैं, हिस्ट्री पढ़े हैं, सिविक्स पढ़े हैं और साइंस भी पढ़े हैं, मैथमेटिक्स भी पढ़े हैं. हम मोस्ट ऑफ द थिंग्स को भूल गए हैं, लेकिन एक चीज को हमने नहीं भूला, मैथमेटिक्स. बहुत लोगों को मैथमेटिक्स बुरा लगता था स्कूल के दिनों में, लेकिन हमें आज मुनाफा कैलकुलेशन करना है, अपना परसेंटेज कैलकुलेशन करना है, तो हमने उसको नहीं भूला. लेकिन हमने बेसिक फूड साइंस को क्यों भूलते हैं, वो तो हम मरने तक हम अपने अंदर डालेंगे, इसको तो हमें कम से कम पकड़ के रखना चाहिए ना. तो जो बेसिक होता है कि भाई आपको बॉडी को चाहिए क्या, आपको बॉडी को चाहिए मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स. मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हमें कैलोरीज देती है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हमें कैलोरी नहीं देती है, बट दे आर फर्दर इंपॉर्टेंट. जस्ट लाइक मैं यहाँ पे एक एनालॉजी ड्रॉ करूंगा लोगों को, जो उनको थोड़ा ज्यादा साइंटिफिक लग रहा है मैक्रोन्यूट्रिएंट और माइक्रोन्यूट्रिएंट का. हम गाड़ी में पेट्रोल डीजल डालते हैं, पेट्रोल या डीजल से आपका मेन फ्यूल है, उससे आपको थ्रॉटल मिलता है आपका इंजन को, लेकिन साथ में वहां पे कुछ और चीजें भी हम डालते हैं जो थ्रॉटल नहीं देता है, लेकिन दे आर इक्वली इंपॉर्टेंट. वो है आपका ब्रेक ऑयल, इंजन ऑयल, गियर ऑयल एंड ऑल दिस कूलेंट्स एंड ऑल दिस थिंग्स. ओके, आप बिना वो सारे चीजों को डालते हुए खाली डीजल और पेट्रोल से गाड़ी चला नहीं सकते, और अगर चलाएंगे तो आपको क्या होगा आपको पता है, राइट? ठीक उसी तरह होता है मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, जो आपका मेन फूड है जिसमें आपका प्रोटीन, फैट एंड कार्बोहाइड्रेट्स होता है, और वो आपको कैलोरीज देती है. लेकिन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में क्या है, मिनरल्स है, विटामिंस है, एंटीऑक्सीडेंट्स है, फाइटोन्यूट्रिएंट्स है. अब इसकी तरफ कोई नजर नहीं उठा के देखता है, क्योंकि इससे हमारा पेट ना भरता है, ना मन भरता है, ना वो टेस्टी होते हैं, राइट? बट इसीलिए हम उसको इग्नोर करते हैं. एब्सोल्युटली. सो ये जो बेसिक चीजें है ना, ये हमें याद रखनी चाहिए जिंदगी भर, राइट? बिल्कुल सही. तो अभी जब ये चीजें याद रखते हैं, लोगों ने मान लो ये चीजें याद भी रख ली, लेकिन होता क्या है, उनको ये पता है कि ये चीज अच्छी है, ये चीज बुरी है. एक तरह से अगर वो गूगल भी कर लेते हैं या किसी तरह के लाइव सेशन देख लेते हैं, किसी से आसपास वाले जो कि फिट है उससे कंसल्ट कर लेते हैं, बेसिकली ऐसे ही फॉर्मली कंसल्ट कर लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं मालूम होता एक्चुअली कि अगर ये खाना है तो कितना खाना है. जिसको कि मैं सीधा सा बताऊं, कैलोरी काउंट. तो कैलोरी काउंट कितना इंपॉर्टेंट है उनके लिए, ये उनको मालूम होना चाहिए. ठीक है, ये नहीं कि ये चीज अच्छी है तो इसको खाए जाओ या खा लीजिए, या फिर ये चीज बुरी है तो इसको नहीं खाना, इस तरह से बिल्कुल नहीं होना चाहिए. तो कैलोरीज काउंट कितना इंपॉर्टेंट है उन सबके लिए, जिनको कि नॉलेज हो चुकी है कि मुझे क्या सही है क्या गलत है. राइट. सो देखो, मैं एक न्यूट्रिशनल मिथ की बात करूंगा. लोग कैलोरी इज इंपॉर्टेंट, नो डाउट अबाउट दैट, लेकिन
वही है ना, जो एक कहते हैं कि भाई थोड़ी सी नॉलेज बहुत ज्यादा डैमेज भी कर सकता है, और या फिर राइट नॉलेज नहीं होने से वो डैमेज करता है। कैलोरी, टू मच कैलोरी इज डेफिनेटली बैड, बट दैट डज नॉट मीन दैट कि आप कैलोरी के पूरे नीचे आ जाएंगे। एवरीबॉडी नीड्स एटलीस्ट देयर बीएमआर कैलोरीज टू ईट, एंड उसके ऊपर आप कैसे एडिशनल एक्सपेंडिचर करते हो, फिर वो टोटल डेली एनर्जी एक्सपेंडिचर, वो सारा चीज आ जाता है। लेकिन लोग ये वेट लॉस करने का चक्कर में इतनी ज्यादा कैलोरी डेफिशिट पे चले जाते हैं, एक तो अपना पूरा अंदर का बायोकेमिस्ट्री खराब कर देते हैं, मेटाबॉलिज्म को कंप्लीटली स्क्रूड अप कर देते हैं, डैमेज कर एंड देते हैं। देन व्हाट हैपेंस, बॉडी गोज टू ए स्टोरेज मोड जहां पे आपका फैट लॉस नहीं होता है। देर आर सो मेनी पीपल हु आर स्ट्रगलिंग विद देयर एक्सेस बॉडी फैट, दे लिटरली डोंट ईट एनीथिंग, सूप सलाद की जिंदगी जीते हैं, लेकिन फिर भी ओबेस है। यू हैव टू गिव योर बॉडी इट्स रिक्वायर्ड कैलोरी, एंड इंपॉर्टेंट इज नॉट कैलोरी इज नॉट बैड, यू हैव टू क्लीन योर कैलोरीज, दैट्स मोर इंपॉर्टेंट। एंड परफेक्ट इनफैक्ट अगेन मेरा एग्जाम्पल अगर दूंगा, जब मैं 110 किलो का था, मैं लिटरली 1200 कैलोरी के ऊपर जाता नहीं था, आज मैं ऑलमोस्ट 1800 टू 2000 कैलोरीज खाता हूं, एंड आई एम परफेक्टली फिट। सो कैलोरीज, कैलोरी काउंट जरूरी है, लेकिन इट इज द बैलेंसिंग ऑफ एनर्जी दैट्स मोर इंपॉर्टेंट, आपका एक्सपेंडिचर वर्सेस आप कितना अंदर ले रहे हो। अगर आप सही सोर्स से लेते हो तो आप ज्यादा कैलोरी खा के भी ओबेस नहीं होगे, अगर गलत का कैलोरी खाते हो तो वही 1200-1400 में भी आप ओबेस रहोगे और फैट गेन करोगे। राइट। तो सत्यजीत जी, अभी होता क्या है, लोगों को हमने बताया कि कैलोरीज आप इतनी खाइए या इतनी खाइए, एक्स वाई जेड जो भी वो सोचते हैं अपने अकॉर्डिंग टू अपने गोल के, कि ये आपको कैलोरीज खानी है। तो कैलोरीज आती कहां से आती है? फैट से, ये आती है प्रोटीन से, ये आती है कार्बोहाइड्रेट से, राइट? राइट, तो प्राइमरी कैलोरीज, जब यहां एल्कोहल को मैं काउंट नहीं करूंगा, एल्कोहल से भी आती है तो काउंट आती नहीं है, करेंगे तो फैट, प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट। तो जब हम राइट, कैलोरीज अप या डाउन करने की बात करते हैं, तो इन फैट, प्रोटीन, कार्ब्स में से कौन सा ऐसा ऐसी चीज है जिसको अप एंड डाउन करना है? व्हाट्स द कल्प्रिट इन योर व्यू? एग्जैक्टली। ये बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन को डिटेल में डीप डाइव करने से पहले मैं अल्कोहल की बात करूंगा, क्योंकि अल्कोहल भी हमें कैलोरी देती है। ठीक है, आज की जमाने में कहीं ना कहीं पे एवरीवन यू नो एंजॉय देयर ग्लास ऑफ वाइन और विस्की, व्हाट एवर इट इज, सो हम अपना सोशल सेलिब्रेशन करते हैं अल्कोहल से, और अल्कोहल हमारे यहाँ पे सदियों से है, हमारे ह्यूमन ह्यूमन के साथ, ह्यूमन सिविलाइजेशन के साथ अल्कोहल का जुड़ाव सदियों से है। ठीक है, सो मैं अल्कोहल बिल्कुल। को विलन नहीं मानूंगा, इट्स नॉट दैट बैड, बट यू नो व्हाट इज बैड, अल्कोहलिज्म इज बैड, एनीथिंग एक्सेस इज डैमेजिंग। इसीलिए कहावत है ना कि भाई अमृत भी अगर बहुत ज्यादा लोगे तो जहर बन जाता है। ठीक है, प्रॉब्लम इन आवर ईटिंग बिहेवियर, आई विल से कल्प्रिट मैं नहीं हूं, ये मेरा ईटिंग बिहेवियर है। ठीक है, वी ऑलवेज टेंड टू ओवर डू थिंग्स, जो हमें टेस्टी लगता है हम उसके पीछे ही पड़े रहते हैं। ठीक है, सो चाहे वो फैट हो, चाहे प्रोटीन हो, चाहे वो आपका कार्बोहाइड्रेट हो, हाँ यू नीड टू बैलेंस इट आउट। एंड सबसे इंपॉर्टेंट है, आपको आपका बॉडी को समझना बहुत जरूरी है, आपका बॉडी क्या कर रही है। अभी पर्सन लाइक राहुल हु लिफ्ट्स हेवी डे इन डे आउट, और यू नो ऑल द फैटर्निटी ऑफ पीपल हु आर इन टू वेरी हेवी ड्यूटी वर्कआउट, दे कैन वेरी वेल अफोर्ड टू ईट अ गुड कार्ब रिच फूड अलॉन्ग विथ प्रोटीन एंड फैट, बट पीपल हु आर नॉट एट ऑल इन टू वर्कआउट, जो यू नो 9 to 5 जॉब कर रहे हैं, घर में आके लेथार्जिक टीवी के सामने बैठे हुए, दे कैन नॉट अफोर्ड टू ईट मोर देन ए 1 चपाती, उनका बॉडी एक चपाती को डाइजेस्ट करने के लिए 24 आवर्स लगेगा, और हम क्या करते हैं, दिन के अंदर 6 चपाती खा जाते हैं। सो दिस इज द प्रॉब्लम, एंड देर इज नो प्रोटीन, देर इज नो फैट, देर इज नो वेजिटेबल्स, देर इज नो फ्रूट्स, सो दैट इज द प्रॉब्लम, वी ऑलवेज ओवर डू ऑन सर्टन थिंग्स जो हमें पसंद है। कंट्रोलिंग द टंग इज मोर इम्पोर्टेंट हियर रादर देन कुछ भी खाने के लिए जो भी अच्छा लगता है वो खा लिया। ठीक है, बॉडी क्रेव करती है, क्रेविंग्स भी वन ऑफ द थिंग्स दैट पीपल जस्ट बिंज ईट। बेसिकली लोगों को लगता है लोगों को कि हमें मतलब इस चीज की भूख है,
यहाँ ये चीज खानी है। क्यों खानी है? क्योंकि मैं बहुत पहले से खा रहा हूं, लेकिन वो अपने इंसुलिन सेंसिटिविटी को नहीं समझ पाते हैं, तो उसके बारे में क्या कुछ बताना चाहेंगे आप? जरूर जरूर। बारे में लोगों को इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या है पता ही नहीं है। दुनिया का सबसे बड़ा बीमारी क्या है मालूम है? कैंसर नहीं है, हार्ट अटैक नहीं है, या फिर डायबिटीज नहीं है। पीपल नीड टू अंडरस्टैंड। एंड सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर इस ऑडियंस में अगर कोई डॉक्टर है तो मैं उनको भी बोलूंगा, प्लीज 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 आप खुद का नजरिया बदलिए और दूसरों का नजरिया बदलने के लिए हेल्प करिए। द बिगेस्ट प्रॉब्लम इज, बिगेस्ट डिजीज इज इंसुलिन रेजिस्टेंस एंड इन्फ्लामेशन इनसाइड द बॉडी। ये दोनों को कंट्रोल करेंगे तो 90% ऑफ मेटाबॉलिक हेल्थ क्योर हो जाएगा। और बस आप खुद भी एक्सरसाइज करिए और लोगों को भी एनकरेज करिए एक्सरसाइज करने के लिए। प्लीज ऑल दोज डॉक्टर्स जो 45 मिनट वॉकिंग को एक्सरसाइज बोलते हैं, एक्सक्यूज मी, यू डोंट नो एनीथिंग। ओके, 45 मिनट का वॉकिंग अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, बट दैट इज नॉट एक्सरसाइज, दैट इज योर डेली लाइफ एक्सरसाइज वेयर यू चैलेंज योर मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम। ओके, मैंने ऐसे ऐसे लोगों के साथ काम किया है, 60, 65, 70 साल के उम्र के लोगों के साथ, और उनको जो जिंदगी में कभी जिम नहीं गए, 3 महीना लगा, 6 महीना लगा उनको मेरे को मोटिवेट करने के लिए। माई वन ऑफ द 64 ईयर क्लाइंट हु वॉज सफरिंग ऑस्टियोआर्थराइटिस फॉर लास्ट 15 ईयर्स, और उनके डॉक्टर भी उनको जब देखे 6 महीने के बाद कि मैडम आपका क्या हो गया, एंड नाउ सी इज गोइंग टू जिम एंड लिफ्टिंग हेवी, 64 ईयर्स ओल्ड एज लेडी। सो हमें समझना पड़ेगा बॉडी को और उस हिसाब से काम करना पड़ेगा। तो बेसिकली मैं लोगों को बता दूं कि मस्कुलोस्केलेटल चैलेंज जो होता है वो आपके मसल, बोन, टेंडन एंड लिगामेंट्स, इन सबकी एक साथ मिली जुली पावर से जो भी हम प्रोग्रेसिव मतलब ओवरलोड ग्रेविटी के अगेंस्ट हम लिफ्ट करते हैं उसको मस्कुलोस्केलेटल हेल्थ एंड स्ट्रेंथ कहते हैं। तो उसको चैलेंज करने के लिए आपको डेली लाइफ में कुछ ना कुछ इस तरह से एक्टिविटी डालनी पड़ेगी, जो कि 1 घंटा, आधा घंटा, एटलीस्ट आधा घंटा कम से कम डेली, 45 मिनट से आधा घंटा कुछ भी मान के चलिए आपको वो करना पड़ेगा। तो मस्कुलोस्केलेटल स्ट्रेंथ पे बहुत अच्छा रहेगा और आपकी ओवरऑल फिजिक को भी बेहतर करेगा। ठीक है, तो ये चीज लोगों को समझनी पड़ेगी कि मस्कुलोस्केलेटल स्ट्रेंथ होती क्या है। स्ट्रेंथ जहां जान लग रही है आपकी, जान कहां से आ रही है? मस्कुलोस्केलेटल स्ट्रेंथ है, मसल, बोन, टेंडन, लिगामेंट से। तो उनको अगर आप ट्रेन करेंगे तो आपकी बॉडी मतलब बाय डिफॉल्ट एक प्रोडक्ट आता है जिसको कि फैट लॉस कहेंगे। ओवरऑल हेल्थ के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि इस पे रिसर्च चल रही है कंटिन्यू, इतने सारे इसके बेनिफिट्स हैं जो कि उंगलियों पे काउंट भी नहीं हो सकते हैं, और कंटिन्यूअसली इस चीज पे रिसर्च और हो रही है कि और भी क्या क्या बेनिफिट इससे हो रहे हैं और जो हमें पता भी नहीं है। तो लोगों का नजरिया सिर्फ यहां तक रहता है कि फैट कम हो गया है, बॉडी अच्छी दिख रही है, हम सुंदर दिख रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में अगर आपकी बॉडी हेल्दी नहीं है तो आप फिट नहीं हो सकते हो। तो अंदर आपकी बॉडी के क्या चल रहा है ये आप नहीं जानते हो। ठीक है, उसको जानने के लिए आपको थोड़ा अपना न्यूट्रिशन बेटर करना होगा, थोड़ा सा चेंज करना होगा। आप जो भी खा रहे हो उसको ध्यान देना होगा, हम खा क्या रहे हैं, बॉडी का इंटेक क्या है। किसी भी कार में, डीजल कार में पेट्रोल डालोगे वो नहीं चल पाएगी, पेट्रोल कार में डीजल डालोगे वो नहीं चल पाएगी। तो राइट न्यूट्रिशन डालना है बॉडी में और समझना है बॉडी को अंदर क्या चल रहा है, वो आपका न्यूट्रिशन बहुत बेहतर कर सकता है। बिना डॉक्टर आप कोशिश करें कि पहले आप अपने आप को ठीक करें, किसी छोटे से एक्सरसाइज रिजीम में डालें, नॉट वॉकिंग 40 मिनट, लेकिन आप किसी भी ऐसी एक्टिविटी में डालें जो कि एक्चुअल में एक्सरसाइज हो, जो आपके हार्ट को चैलेंज दे, आपकी मसल्स को चैलेंज दे। स्टार्टिंग वीक में शायद थोड़ी अनकंफर्टेबल होगी बॉडी, लेकिन स्टार्टिंग वीक के बाद जब आप उसको कंटिन्यू करेंगे आपको मजा आएगा उस बॉडी को अनकंफर्टेबल करने में, कंफर्ट जोन को छोड़ने में। अपनी प्रोग्रेस देखते हुए आपको बहुत खुशी मिलेगी, करके देखें एक बार। मैं देखती हूँ जैसे लोग स्टार्ट भी करते हैं, सम पीपल आर बिगिनर्स, दे स्टार्ट, पेन हो रहा है बस छोड़ दिया, वो पेन इज गेन, दे डोंट अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज द गेन हियर, गेन का मतलब क्या है, इट्स वेरी अंडरमाइंड। एग्जैक्टली, जो कहते हैं ना कुछ आजकल जो एडवर्टाइजमेंट, कुछ दाग अच्छे होते हैं, कुछ पेन अच्छे होते हैं।
कुछ पेन अच्छे होते हैं. राइट एब्सोल्युटली. राइट. अच्छा तो मैं दो दो हम नेक्स्ट पॉइंट और क्वेश्चन. बताऊंगा. जी जी बताइए प्लीज प्लीज. हाँ, जो आपने उस टाइम बता रहे थे, मैं लोगों को खास करके जो सुन रहे हैं उनका दिमाग में ये चीज प्रिंट हो जाए. मैं दो चीजें बताऊंगा. वर्किंग ऑन योर मस्कुलो स्केलेटल सिस्टम, राइट. अब देखो, ऑस्टियोपोरोसिस या ऑस्टियो आर्थराइटिस, कहीं ना कहीं पर सोच के देखो, ये एक अर्बन फेनोमेना है. जो बड़े बड़े बंगलों में रहते हैं, जो अपार्टमेंट में रहते हैं, जो बड़े बड़े महलों में रहते हैं, इन्हीं को होता है. कभी आप पूछ के देखो, जो कंस्ट्रक्शन साइट में जो लेडीज गोदी में एक बच्चा, पीछे एक बच्चा, सर के ऊपर ईंटे लेके चढ़ते हैं 10 महला तक, उन लोगों को कभी नहीं होता. राइट. नहीं क्यों नहीं होता. होता? हाँ दे डोंट. दे पुट यस लॉट ऑफ प्रेशर अंदर मस्कुलर स्केलेटल सिस्टम. ओके, सो यू नीड टू कंप्रेस दैट. सेकेंड थिंग, मसल्स. मसल्स क्या चीज है? आपको मैं एक एग्जांपल दूंगा, इस एग्जांपल को आपका दिमाग में प्रिंट कर लीजिए, आप जिंदगी भर कभी इसको भूलोगे नहीं. योर मसल इज समथिंग लाइक एक वर्जिन फील्ड है. ओके, एक वर्जिन फील्ड है. देखो, नेचर में सारे फील्ड मतलब उपजाऊ नहीं होते, फर्टाइल नहीं होते. जैसे कि कुछ जगह है जहां पे नेचुरली वो फर्टाइल है, ठीक उसी तरह कुछ बंदे हैं, कुछ लोग हैं, कुछ जीन्स है जो नेचुरली मास्कुलाइन होते हैं, ठीक है. लेकिन सब लोग ऐसे नहीं होते हैं, ठीक है. तो एक आम इंसान, एक जनरल पॉपुलेशन जो है, इस लाइक द वर्जिन लैंड, जहां पे आप कुछ भी उगाओ वो नहीं उग जाएगा. तो आपको एक जो जो एक बंजर भूमि है, उसको आपको फर्टाइल बनाने के लिए आपको दो चीज करनी पड़ती है. एक है, उसमें आपको हल चलानी है, ट्रैक्टर चलानी है, उसका खुदाई करनी है, ठीक है. और दूसरा, उसमें फर्टिलाइजर डालनी है, खाद डालनी है, गोबर डालनी है, ठीक है. ठीक है, वही है आपका मसल. तो आपका मसल को खाद देनी है, प्रोटीन, और उसको हल चलानी है, उसको आपको एक्सरसाइज करनी है, प्रोग्रेसिव लोडिंग देना है. तो ये दो चीजें करोगे तो आपका जो बॉडी है, जो मस्कुलोस्केलेटन सिस्टम है, जिसके अंदर आप छोटी सी जान बची हुई है, वो ज्यादा दिन रहेगा. जैसे आप अपना मकान बनाते हो, उसको संभालते हो आप उसमें रिपेयर करते हो, पानी डालते हो कंस्ट्रक्शन के टाइम में, यू टेक केयर ऑफ दैट मकान, क्योंकि उसके अंदर आपको जिंदगी काटनी है, ठीक उसी तरह ये मकान को भी आपको संभालनी है, अच्छे न्यूट्रिशन के साथ और अच्छे फिजिकल एक्टिविटी के साथ, एंड बाकी सारे आपके जो आदतें हैं उसको बदल कर. बिल्कुल सही बात. बिल्कुल एग्री करता हूं मैं इस बात से. और फिर होता क्या है, लोग ऑस्टियोपोरोसिस के साथ जीने लग जाते हैं ये सोच के कि हमारी उम्र है और हमें ऑस्टियोपोरोसिस होना है. लेकिन कभी ये सोचते, ऑस्टियोपोरोसिस का मैं मतलब बता देता हूं, हड्डियों के खोखले होने को ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं, सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो मैं. तो बाकी सोचते ये हैं कि हमारी एज बढ़ रही है इसलिए ये बीमारी हमें हो रही है, इसीलिए ये प्रॉब्लम हमें हो रही है. लेकिन एक्चुअल में वो एज तो जो काम है अपना वो करती रहेगी, वो हमारे हाथ में नहीं है कि उसको रोक लें. लेकिन आप अपनी फिटनेस, अपनी हेल्थ के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं. अगर आपने अपनी मसल्स को इतना चैलेंज दिया है कि वो आपकी बोन डेंसिटी को थिक कर पाए, पकड़ पाए, तो आपकी जो ऑस्टियोपोरोसिस है वो आपका शायद ही कुछ बिगाड़ सकती है. अगर आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कर रहे हैं, मसलो स्केलेटल स्ट्रेंथ को चैलेंज कर रहे हैं, जैसे कि सर ने अभी एग्जाम्पल दिया सत्यजीत ने, कि एक लेडी है वो इतनी ऊंची इमारत पे चढ़ जाती है ईंटे लेके, बच्चे लेके, अपना बैलेंस इतना अच्छा कर पाती है, अपने बॉडी को ट्रेंड इतना अच्छा कर पाती है, वो ये नहीं कहेगी कभी भी कि मेरे को ऑस्टियोपोरोसिस हो गया है, मैं चल नहीं सकती. एक कहता कौन है जो कुछ नहीं करता है. तो सीधे से ये यहाँ पे पता चलता है कि प्रॉब्लम ये नहीं है कि आपकी एज बढ़ रही है, प्रॉब्लम ये है एज बढ़ रही है और आप उसके लिए कुछ कर नहीं रहे हैं. तो आप सबको ये चीज जाननी पड़ेगी कि बढ़ती एज के साथ ये चीजें ज्यादा जरूरी हैं. जिम और वर्कआउट इज नॉट अ फैशन, जरूरी है ये. जिस तरह से खाना और पानी जरूरी है उसी तरह से ये भी जरूरी है. ये लोगों को समझना होगा, चाहे एज उसकी 18 हो चाहे एज उसकी 60 हो, सभी को ये चीज समझनी होगी. तो एब्सोल्युटली राइट सर, ठीक एब्सोल्युटली कहा एब्सोल्युटली. मैंने. बैंग ऑन पॉइंट. तो अभी क्या है, फैट प्रोटीन कार्ब से हम इस चीज पे आए थे, ऑस्टियोपोरोसिस तक आए थे. तो वहां पे चीजें क्या होती हैं, लोग अगर अपना प्रोटीन या फैटी एसिड्स, कुछ एसेंशियल फैटी एसिड ऐसे होते हैं जो कि नॉर्मली डाइट से पूरे नहीं कर पाते हैं, तो ये सप्लीमेंट से क्या ले सकते हैं? राइट.
यहाँ पे भी मैं आपको लोगों की माइंडसेट की बात करूंगा बिफोर आई जंप इनटू सप्लीमेंट्स। अब मोस्ट ऑफ द सप्लीमेंट्स एक्सेप्ट वे प्रोटीन, अच्छा उसका भी अलग नाटक है, वे प्रोटीन को भी बहुत लोग यू नो कुछ और समझ बैठते हैं, बट एनीवे अभी लोगों में अवेयरनेस बढ़ा है, खास करके मेट्रो सिटीज में एंड टाउन्स में, जहां पे थोड़ा सा एजुकेशन बढ़ रहा है, इवन बच्चे बच्चों को भी, छोटे बच्चों को भी वे प्रोटीन दिया जा रहा है, हॉस्पिटल्स में भी पेशेंट को या जो ओल्डर पीपल उनको भी वे प्रोटीन दिया जा रहा है। सो वे प्रोटीन इज द मिल्क एक्सट्रैक्ट एंड इट इज वन ऑफ द बेस्ट प्रोटीन सोर्सेस एंड बॉडी जिसको बहुत आसानी से इस्तेमाल करता है, क्योंकि लोगों में बहुत सारे मिथ्स था कि भाई ज्यादा प्रोटीन दिस दैट किडनी खराब दिस दैट, सो ये सब ठीक है, प्रोटीन उसके बाद छोड़ देते हैं। नाउ मोस्ट ऑफ द सप्लीमेंट्स दैट कम्स टू द मार्केट, न्यूट्रास्यूटिकल्स जो होते हैं हमारे हेल्थ एनहांस करने के लिए, वो सारे आते हैं कैप्सूल्स के हिसाब से या टैबलेट के हिसाब से, और हम जो है ना हम बड़े स्मार्ट है, हम उसको समझ बैठते हैं वो दवाइयां हैं, एंड हमारे माइंड सेट ये कि हम दवाई क्यों खाना है। अब हमें ये समझना जरूरी है कि जो नॉर्मल मेडिसिन है हेल्थ बेनिफिट या उसके लिए जो मेडिसिन है और सप्लीमेंट्स, इसमें क्या डिफरेंस है वो जानना बहुत जरूरी है। ऑल योर सप्लीमेंट्स आर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, एसेंशियल माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। क्यों आपको खानी है? बिकॉज यू आर नॉट ईटिंग द फूड विच इज रियल फूड। द फूड दैट वी आर ईटिंग टूडे, अगर 20 साल पहले की बात होता तो शायद हमें इसके बारे में सोचने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि हम नेचुरल फूड खाते थे, वही फूड जो नेचर से आ रहा है और उसको हम किचन में खाना पका के खाते थे, तो उसमें सारे न्यूट्रिशन भरे हुए थे। लेकिन आज हम जो खा रहे पैकेट वाली खाना खा रहे, न्यूट्रिशन का नाम का चीज कुछ है ही नहीं। दे आर टेस्टी, दे आर एडिक्टिव, बट दे आर नॉट रियल फूड, दे आर फूड लाइक सब्सटेंस। मुंह को खाली स्वाद देती है, बॉडी के लिए जीरो है, या तो उसमें से एम्प्टी कैलोरी है जो सीधा सीधा फैट में कन्वर्ट करके बॉडी स्टोर कर लेता है, या फिर अगले दिन आप उसको टॉयलेट में निकाल देते हो, ठीक है। सो उसमें कुछ है ही नहीं। सो इन दैट केस ऑल द माइक्रो न्यूट्रिएंट्स व्हिच आर एसेंशियल फॉर योर बॉडी, फॉर योर हार्मोनल बैलेंस, फॉर योर एंजाइम बैलेंस, आपका मूड एनहांस करने के लिए, आपका हार्ट फंक्शन को ठीक रखने के लिए, लिवर को ठीक करने के लिए, वो कहां से आएगा अगर आप रियल फूड नहीं खा रहे तो? सो यू शुड थिंक ऑफ टेकिंग देम फ्रॉम, हम आज उस जमाने में बैठे हुए हैं जहां पे बहुत हाई प्रीमियम क्वालिटी सप्लीमेंट डोज मिल रहे हैं, हर्बल्स भी है, एलोपैथी भी है, जैसे भी है वो आपका चॉइस है, आयुर्वेद भी है, सो लॉट ऑफ थिंग्स, जिनसेंग्स बहुत सारे हैं, तो वी कैन ऑलवेज कंसिडर टेकिंग देम, बिकॉज ओमेगा 3 एज यू जस्ट मेंशनड, वन ऑफ द वेरी वेरी एसेंशियल फैटी एसिड्स। इसके बगैर आपका दिमाग नहीं चलेगा, आपका हार्ट फंक्शन नहीं चलेगा, आपका जॉइंट फंक्शन नहीं चलेगा। सो यू नो एंड वन मोर थिंग, विटामिन डी, आज पूरा देश में या पूरा दुनिया में विटामिन डी डेफिशिएंसी इज ए मेजर कंसर्न, एंड उससे क्या हो रहा है कि आपका बॉडी का न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी नीचे चला जा रहा है, एंड पीपल आर लीस्ट बॉदर्ड अबाउट विटामिन डी। अगर आप 90% पॉपुलेशन को देखो, उनका विटामिन डी वही 20-25-30 के आसपास है, जो कि बहुत अलार्मिंग, एंड बहुत लोगों के तो इवन 17-15 ऐसे चले जाते हैं, मतलब दे आर इन द रियली मैस कंडीशन। सो सबसे पहले हमें विटामिन, और विटामिन डी है क्या? इट्स ए फैट सॉल्युबल विटामिन। हम फैट नहीं खाते क्योंकि हमें बताया गया है फैट खाने से मोटे हो जाओगे, फैट खाने से हार्ट अटैक हो जाएगा, तो ये सारे न्यूट्रिशनल मिथ्स है बहुत सारे। तो दीज आर द थिंग्स। विटामिन के इज योर बॉडीज नेचुरल क्लींजर ऑफ योर आर्टरीज। आपका अगर कोई पॉसिबल प्लेक होने का चांसेस है तो अगर विटामिन के है तो ऑटोमेटिकली क्लीन करेगा, लेकिन हम खाते नहीं है फैट, डरते हैं, फैट नहीं खाते हैं। और पैरेलली हम क्या खा रहे हैं? बहुत सारे इन्फ्लेमेटरी फूड खा रहे हैं जो आर्टेरियल इन्फ्लेमेशन करता है। हमने गलत, हमें हमेशा किसी ना किसी को एक कल्प्रिट बनाना होता है किसी प्रॉब्लम के लिए, ठीक है ना? तो हमने हार्ट अटैक के लिए कल्प्रिट ढूंढ लिया है, कोलेस्ट्रॉल, और जब कोलेस्ट्रॉल का नाम आता था फैट को बदनाम कर दिया हमने, ठीक है, क्योंकि रियल कल्प्रिट वो नहीं है, रियल कल्प्रिट इन्फ्लेमेशन है। और आपके आदतें हैं, बुरी आदतें हैं, स्मोकिंग, अल्कोहल, रात में नहीं सोना, जरूरत से ज्यादा स्ट्रेस लेना, हम उसकी तरफ ध्यान ही नहीं देते। सो दीज आर द प्रॉब्लम्स वी नीड टू अंडरस्टैंड। तो बेसिकली है क्या ये, अभी सप्लीमेंट की हम बातें कर रहे हैं, तो सप्लीमेंट जैसे कि मैं भी बहुत सारे, मतलब होपफुली मैं काफी लोगों को सजेस्ट करता हूं कि आप अगर इस तरह से वेजिटेरियन हैं या फिर फैटी एसिड इतना नहीं खा पा रहे हैं, आपके फूड से ओमेगा 3 नहीं मिल सकता है, तो आप ओमेगा 3 लीजिए, या अगर आप प्रोटीन, अगर आप इतना पनीर नहीं खा पा रहे हैं, वेजिटेरियन है तो इतना प्रोटीन नहीं ले पा रहे हैं, तो आप यूज करें, वे प्रोटीन यूज करें,
कॉन्सेंट्रेट ही यूज करें चाहे आइसोलेट यूज करें कुछ भी यूज करें लेकिन वे प्रोटीन आप अपनी डाइट में डालिए तो उनको वहां पे एक चीज दिखती है ठीक है जो कि मेरे कुछ क्लाइंट देख रहे हैं तो वो शायद समझ भी रहोगे मैं उन्हीं के लिए बोल रहा हूँ तो क्या दिखता है उनको कि यार ये तो 5,000-6,000 का आता है ये तो बहुत महंगा है। हाँ यार महंगा लेकिन अगर देखा जाए ये बहुत सस्ता है। सस्ता क्यों कह रहा हूं मैं उन लोगों के लिए जो कि हर सैटरडे नाइट को 8 से 10 हजार 5 से 10 हजार रुपए बियर बार में उड़ा देते हैं रेस्टोरों में उड़ा देते हैं जो अल्कोहल पे उड़ा देते हैं जो कि उनकी बॉडी पे इतना हार्म कर रही है जिसका उनको खुद भी अंदाजा नहीं है कि आगे चल के प्रॉब्लम क्या बनने वाली है। उन लोगों को मैं वे प्रोटीन अगर सजेस्ट करता हूं जो कि 5-6 हजार रुपए मैक्सिमम महीने का होता है महीने से भी ज्यादा ही चल जाता है कई बार ठीक है अगर आपको फूड अच्छा है तो उनको वो महंगा लगता है ठीक है तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे। अरे भाई ये तो लोगों को समझने की बात है यू नो यहाँ पे आई डोंट नो मेनी डायटिशियन न्यूट्रिशनिस्ट डज नॉट टॉक अबाउट दिस थिंग आवर प्रॉब्लम इज द काइंड ऑफ फूड वी आर ईटिंग टूडे इज मेकिंग अस मोर हंग्रियर वी आर नॉट एड्रेसिंग ए वेरी कोर इश्यू ऑफ फूड दैट इज इंक्रीजिंग योर सटाइटी। हमें वो फूड खानी चाहिए जो हमारा सटाइटी को इंक्रीज करे ना कि हमें और भूखा बनाए। आज हम एक भूखे देश है आई कॉल इट वी आर ए हंग्री नेशन। 12 बजे लंच किया मुझे 4 बजे कुछ खाना है फिर 6 बजे घर वापस आके चाय के साथ कुछ खानी है फिर मेरे को 10 बजे खाना है। वी हैव गॉन इन टू ए ईटिंग हैबिट्स ऑफ यू नो 6 meal a day और 7 meal a day एंड द प्रॉब्लम इज आवर डायटिशियन एंड डॉक्टर्स आर ऑल्सो प्रोमोटिंग दिस थिंग। ओके नाउ द इसका कारण क्या है इसका कारण यह है व्हाई आई एम टेलिंग यू वी आर ए हंग्री नेशन हमें इतनी भूख क्यों लग रही है इसका कारण यह है कि हमारा फूड में प्रोटीन नहीं है। इट इज अ प्रूवन फैक्ट इंडियन डाइट आज इज वेरी लैक इन प्रोटीन। ओके हम कॉन्शियसली प्रोटीन खाने की बात करते ही नहीं है या प्रोटीन को एक ऐसे चीज मान लेते हैं कि ये मुझे नहीं चाहिए मैं बॉडी बिल्डर नहीं हूं मैं एथलेटिक्स नहीं हूं मुझे इतना नहीं चाहिए। यू नो प्रोटीन है प्रोटीन में 4 कैलोरीज है कार्बोहाइड्रेट में भी 4 कैलोरीज है। तो लोग मेरे को पूछते हैं मैं कुछ भी खाऊं मैं रोटी खाऊं पराठा खाऊं यू हैव टू अंडरस्टैंड द क्वालिटी ऑफ दैट 4 कैलोरी इज कंप्लीटली डिफरेंट। द कार्बोहाइड्रेट से जो आता है और खास करके जो रिफाइंड एंड प्रोसेस्ड कार्बोहाइड्रेट है द 4 कैलोरी डज नॉट हैव सटाइटी वैल्यू ये आपको भूखा बनाता है। इसीलिए आप सुबह 8 बजे अगर 2 पराठे खा के ऑफिस जाते हैं तो 11 बजे फिर खाने का मन करता है। मैं बोलता हूं 2 पराठे और सब्जी के बगैर आप 4 अंडे का भुर्जी बना के खाओ बटर में या घी में बना के आपको आपका लंच टाइम 1-2 बजे तक तो भूख नहीं लगेगा और पानी पीते रहो बीच में और अपना चाय कॉफी लेते रहो। सो यू हैव टू अंडरस्टैंड प्रोटीन का जो सटाइटी इंडेक्स होता है बहुत ज्यादा होता है फॉलोड बाई फैट एंड देन एडेड बाई यू नो वेजिटेबल्स एंड देन आपका ग्रेन बेस्ड कार्बोहाइड्रेट्स है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रोटीन लेनी चाहिए सप्लीमेंट्स लेनी चाहिए और समझ के लेनी चाहिए आपका बॉडी को क्या चाहिए विटामिन टेस्ट कराते रहना चाहिए विटामिन डी टेस्ट कराते रहना चाहिए। मैग्नीशियम इज वेरी इंपॉर्टेंट पीपल डोंट अंडरस्टैंड लेट मी टेल यू पीपल गो क्रेजी अबाउट कैल्शियम यू डू नॉट नीड कैल्शियम। अगर मैग्नीशियम नहीं है विटामिन डी डेफिशिएंसी आप कितने भी कैल्शियम की गोली खाते रहो वो कुछ नहीं करेगा करके आपका हार्ट अटैक करेगा आपका कैल्सिफिकेशन होगा आर्टरीज में आपका हार्ट अटैक होगा आपका बॉडी एब्जॉर्ब नहीं करेगा। बॉडी को एब्जॉर्ब करने के लिए कैल्शियम को साथ में मैग्नीशियम चाहिए आपको साथ में विटामिन डी चाहिए ठीक है। अब मैग्नीशियम इज समथिंग विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट मिनरल इन योर बॉडी। हेयर फॉल कितना क्यों होता है मैग्नीशियम नहीं है रात में नींद क्यों नहीं होती है मैग्नीशियम नहीं है। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड ऑल दिस थिंग्स। तो बेसिकली अभी है क्या लोगों की डाइट में प्रोटीन इतना कम है स्पेशली इन इंडिया। वैसे तो ऑल ओवर वर्ल्ड की मैं काफी हद तक बात कर रहा हूँ लेकिन मैं अपने इंडिया के लिए बात करता हूँ तो फूड में जो है वो कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत ज्यादा होती है और प्रोटीन की मात्रा इतनी कम होती है जो कि उनको मतलब पता ही नहीं होता। वो सोचते हैं हम प्रोटीन खा रहे हैं आलू को भी प्रोटीन समझ के खा जाते हैं तो प्रोटीन की मात्रा बहुत कम है। तो उनको मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप आपकी बॉडी को जितने प्रोटीन की जरूरत है आप अगर उसके आसपास का भी प्रोटीन बॉडी में डालना शुरू करते हैं ट्रस्ट मी 50% आपकी क्रेविंग पहले ही खत्म हो जाने वाली है आपकी क्रेविंग शुगर के लिए पहले ही कम हो जाने वाली है। तो ये चीज एक बार ट्राई करके देखो 1 week 10 दिन 14 days एक बार ट्राई करके देखो हैबिट बना के देखो हेल्दी हैबिट बना के देखो आप जो बचपन से लेकर अभी तक खा रहे हैं वो छोड़ना मैं तो नहीं कहूंगा बहुत आसान है
लेकिन उसके साथ ही कुछ ऐड करके देखो, उसकी जगह कुछ ऐड करके देखो, फिर देखो बॉडी में चेंज आएगा, आप खुद छोड़ोगे। बहुत मोटिवेशन बहुत जरूरी है इस चीज के लिए। तो आप छोटी छोटी चीजें करेंगे, बॉडी में रिजल्ट दिखेगा, ठीक है, आपको अंदर से बहुत अच्छा फील होगा, नींद अच्छी आने वाली है आपको, आपके हेयर ग्रोथ अच्छी होने वाली है, ठीक है, आपकी है आपकी आर्टरीज, आपके हॉर्मोन्स जो बैलेंस होने वाले हैं, वो प्रोटीन फैट और कार्बोहाइड्रेट ये बैलेंस में रखें, चीजें देखें मैं क्या खा रहा हूं, चीजें देखें, नोटिस करो, टेस्ट पे कम से कम जाओ। और ऐसा नहीं है कि हेल्दी जो फूड है उनमें टेस्ट नहीं होता, बिल्कुल होता है, आप चाहें तो बिल्कुल टेस्टी बना के खा सकते हैं, ठीक है। लेकिन लोग क्या करते हैं, कार्ब्स कार्ब्स खा रहे हैं, क्यों, क्योंकि बचपन से लेके अभी तक खा रहे हैं, और वो हम मना करते हैं उनसे कि अगर ये अगर आप चीज खा रहे हो तो लिमिटेड खाइए, तो वो उनका सीधा सा आंसर होता, नहीं हम तो बचपन से खा रहे हैं, बचपन से खा रहे हो आप तो अभी तक तो आपको बहुत अच्छा फिटनेस एंथुसियास्ट बन जाना चाहिए था, एथलीट बन जाना चाहिए था, आया फिर भी हमारे पास ही हो और क्वेश्चन भी हमसे कर रहे हो कि नहीं तो हम बचपन से खा रहे हैं तो हम ये नहीं छोड़ सकते, राइट सर? एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। सो बेसिकली एक अच्छे हेल्दी, आई वांट टू हाईलाइट सत्य जी, देयर इज अ क्वेश्चन हियर फ्रॉम ऋतु, व्हाट आर मैग्नीशियम रिच फूड्स, सिंस यू वर टॉकिंग अबाउट मैग्नीशियम and right. When you were talking about insulin level, there is a query, it says if the insulin level is high and the weight is 123 kgs, what do you suggest? Okay, so magnesium rich food, almost all the nuts and seeds are having high magnesium, theek hai, agar main aapko ek bahut quickly batau to वॉलनट्स हो गया, एलमंड्स हो गया, पेकन्स हो गया, फिर हम यू नो दो सीड्स लाइक सनफ्लावर सीड्स, पंपकिन सीड्स, ये सारे जितने भी सीड्स होते हैं ये सारे सब में मैग्नीशियम बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, एंड सारे जितने भी ग्रीन वेजिटेबल्स है सब में मैग्नीशियम होते हैं मोर और लेस, थोड़ा ऊपर नीचे। तो हमें एंश्योर करना चाहिए कि हमारे फूड प्लेट में हमेशा वेजिटेबल्स हो, मैं एक अच्छी एक मुट्ठी नट्स एंड सीड्स रोज खाया करूं, ऐसा नहीं कि गिन गिन के चार बादाम भिगो के अगले दिन छिलके निकाल के खाऊं, नो इट्स नॉट लाइक दैट, यू कैन वेरी वेल ईट ए गुड पोर्शन हैंडफुल ऑफ नट्स एवरी डे, नट्स एंड सीड्स, एक मुट्ठी नट्स खाओ और एक लीटर पानी पियो, आपका ब्रेकफास्ट डन, यू डोंट नीड टू ईट एनीथिंग, और बहुत ज्यादा से ज्यादा एक आप 11 बजे का स्नैक के लिए एक छोटे सा हाफ स्कूप एक स्कूप का वे प्रोटीन ले लो, या फिर दही लो उसमें एक चम्मच वे प्रोटीन मिला के स्मूदी बना के खा लो, डन, वेरी हेल्दी, हाई कैलोरी, न्यूट्रिएंट डेंस, डन, यू आर डन, ठीक है, एंड यू आर गेटिंग एवरीथिंग। कमिंग टू द सेकंड क्वेश्चन, इंसुलिन एंड व्हाट वाज दैट, सॉरी वन सेकंड प्लीज रिपीट करिए, इफ द इंसुलिन लेवल इज हाई एंड द वेट इज 123 केजीस, व्हाट कुड बी द प्रॉब्लम, हाउ यू नो फूड हैबिट्स किस तरह से। ओके इतना तो आसान नहीं है, बट मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ, इंसुलिन हाई है इसीलिए वेट है, वेट है फैट, और सारा वेट जो फैट है मोस्टली, इंसुलिन इज ए फैट स्टोरिंग हार्मोन, देन इफ यू आर स्ट्रगलिंग विथ एक्सेस बॉडी फैट, व्हाई आर यू डूइंग समथिंग विच इज ट्रिगरिंग योर इंसुलिन, इंसुलिन बॉडी में मैक्सिमम रहेगा जितना आप कार्बोहाइड्रेट इंजेस्ट करोगे, जितना शुगर इंजेस्ट करोगे, गेट आउट ऑफ द ग्रेन बेस्ड कार्बोहाइड्रेट, आपको कार्बोहाइड्रेट खाना है और वेजिटेबल्स खाइए, 2 किलो वेजिटेबल एक दिन में खा जाइए, यू हैव टू बी रियली क्रिएटिव अबाउट फूड, यू हैव टू बी अ शेफ, ओके, एंड यू हैव टू बी अ फूडी, सो दैट्स मोर इम्पोर्टेंट। दुनिया में बहुत अच्छे अच्छे कार्बोहाइड्रेट है जो आपका इंसुलिन को स्पाइक नहीं करता, उसके लिए शायद मेरे प्रोग्राम करना पड़ेगा आपको, मैं आपको बताऊंगा द लिस्ट ऑफ स्लो कार्ब डाइट फूड्स, स्लो कार्ब, यू कैन ईट डोसा, इडली, चीला, बिरयानी, पुलाव, ओके, बट इट विल बी मेड आउट ऑफ स्लो कार्ब, यू विल एंजॉय योर फूड, इट वॉन्ट स्पाइक योर इंसुलिन, एंड इंसुलिन नीचे रहेगा तभी बॉडी में इसका काउंटर पार्ट हार्मोन आता है जिसका काम है फैट बर्न करना, ओके, मैं सारा ज्ञान तो इस सेशन में नहीं दे सकता हूं, उसके लिए आपको मेरे पास आना पड़ेगा। हैविंग सेड दैट, इंसुलिन इज ए फैट स्टोरिंग हार्मोन, सबसे पहले आपको आपका इंसुलिन लेवल चेक करना चाहिए, HbA1c चेक करना चाहिए, इंसुलिन रेजिस्टेंस को चेक करने के लिए सीपेप्टाइड टेस्ट एक होता है वो चेक करना चाहिए, बॉडी में इन्फ्लामेशन चेक करने के लिए HSCRP टेस्ट करना चाहिए, दिस विल टेल यू व्हाट यू शुड ईट एंड व्हाट यू शुड अवॉइड और व्हाट यू शुड ईट इन मॉडरेशन। राइट, ठीक है, तो अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, तो उसमें
हम मेटाबॉलिज्म की बात कर रहे थे, मेटाबॉलिक हेल्थ की बात कर रहे थे, तो हाउ कैन वी एड्रेस द रूट कॉज ऑफ मेटाबॉलिक हेल्थ? अभी जो प्रीवियस क्वेश्चन था ये इसी के साथ था, इसी इसी रिलेटेड ही था। मेटाबॉलिक हेल्थ का जो रूट कॉज है या जो रीजन है इसको कंट्रोल करना है आपको, दो कंडीशन को कंट्रोल करने से आपका 90% ऑफ मेटाबॉलिक हेल्थ जो है वो कंट्रोल में आ जाएगा। और ये दोनों का जो है, पहले अभी मैंने बताया आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस। ओके, इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या है ये समझने के लिए, अगर समझना है तो मैं आपको एक लेमेंस लैंग्वेज में समझाता हूं। इंसुलिन जरूरी है बॉडी के लिए, इंसुलिन इज नॉट विलन। लेकिन जैसे मैंने बोला बहुत सारे अमृत भी जहर होता है शरीर के लिए, ठीक उसी तरह टू मच ऑफ इंसुलिन इज डैमेजिंग योर बॉडी। ओके, टू मच ऑफ इंसुलिन इज इंसुलिन रेजिस्टेंस। दैट डज नॉट मीन दैट कि यू विल एबल टू स्टे फिट विदाउट इंसुलिन। इंसुलिन एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है आपका मसल बिल्डिंग में, प्रोटीन सिंथेसिस में, ठीक है। तो उसको चाहिए, हर चीज का रेंज है, आपको रेंज में रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो उसको कहते हैं इंसुलिन सेंसिटिविटी। एज लॉन्ग एज इंसुलिन इज परफॉर्मिंग इट्स जॉब, जो भी इसका जॉब है, एक है मसल सिंथेसिस आई मीन प्रोटीन सिंथेसिस मसल बिल्डिंग है, दूसरा इसका ग्लूकोज मैनेजमेंट है, देन ग्लाइकोजन स्टोरेज है, ग्लाइकोजन को प्रॉपरली मैनेज करना आपका मसल को जब चाहिए वो है, देन फैट स्टोरेज है। तो ये जब काम में इस ये जो एफिशिएंसी है इसमें जब इफेक्ट होता है तब होता है बॉडी स्विच फ्रॉम इंसुलिन सेंसिटिविटी टू इंसुलिन रेजिस्टेंस। और इंसुलिन रेजिस्टेंस बॉडी हो रहा है, इसका जो सबसे पहला इंडिकेशन आपका बॉडी आपको देता है वो है द पहला, जब पहला लेयर ऑफ चर्बी जब हमारे टमी में आ जाता है, पहला टायर बनता है, दैट इज द फर्स्ट इंडिकेशन योर बॉडी इज गेटिंग इन टू इंसुलिन रेजिस्टेंस। एंड आपको उसी टाइम पे ही एड्रेस करना जरूरी है, क्योंकि ये धीरे धीरे बढ़ेगा, और ये जैसे जैसे बढ़ेगा आपको प्री डायबिटिक होगा, आपको डायबिटीज होगा, आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ेगा, इम्बैलेंस होगा, आपका ब्लड प्रेशर, फैटी लिवर बढ़ेगा। ये धीरे धीरे होता है, बहुत लोगों को पता नहीं है, जिनका वो जिनको आज डायबिटिक पता चलता है या कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम है, इनका बॉडी इंसुलिन रेजिस्टेंस 10 से 12 से 15 साल पहले जा चुका है। 18 साल का उम्र से ही हमें HbA1c, इंसुलिन फास्टिक, सी पेप्टाइड, ये सब टेस्ट करते करते देखते रहना चाहिए कि इन द स्केल ऑफ इंसुलिन सेंसिटिविटी टू इंसुलिन रेजिस्टेंस मैं कहाँ खड़ा हूं या मेरा बॉडी किस पोजीशन में है। एंड वहीं से आपका न्यूट्रिशनल एंड एक्सरसाइज एंड स्ट्रेस बस्टर, ये सब चीजें वहीं से शुरू हो जाना चाहिए। पीपल हु आर इनटू फिटनेस टुडे, दे हैव जस्ट नॉट गॉट इनटू फिटनेस। उनका एक आदत है अच्छा खाना, टाइम पे सोना, पीपल सी ए गुड बॉडी, पीपल डू नॉट सी द डिसिप्लिन बिहाइंड इट। अल्टीमेटली लेट मी टेल यू, अगर मुझे एक वर्ड में डाइट का डेफिनेशन देना है, ये आपको कोई डिक्शनरी में मिलेगा नहीं, DIET, इट इज माई ओन डिफाइंड डेफिनेशन ऑफ डाइट, डिसिप्लिन इन ईटिंग एंड टाइमिंग, ठीक है। सो एक हो गया इंसुलिन रेजिस्टेंस, दूसरा जो है वो है, थैंक यू, दूसरा जो है इन्फ्लेमेशन। अगर मैं इन्फ्लेमेशन की बात करता हूं, यू नो द रूट कॉज ऑफ हार्ट अटैक एंड कैंसर इज नॉट द प्रॉब्लम इटसेल्फ, द रूट कॉज इज इन्फ्लेमेशन। लोगों को पता ही नहीं है कि इसके बारे में, ना तो कोई डॉक्टर इसके बारे में बात करते हैं, ना कोई इंसान को, कॉमन आदमी को पता है। ये कभी बातों बातों में पता चल गया कि ये इन्फ्लेमेटरी है तो बस है, अदरवाइज व्हाट इज इट एंड हाउ इट इज डैमेजिंग यू, किलिंग यू एवरी सिंगल डे, स्लोली स्लोली स्लोली, यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट। इन्फ्लामेशन को अगर मैं लेमेंस लैंग्वेज में समझाऊं, इट इज द पॉल्यूशन इन साइड योर बॉडी। एग्जाम्पल बताता हूं आपको और क्लैरिटी आएगी। दिल्ली की पॉल्यूशन, अच्छा खासा फिट बंदे को लेके छोड़ दो यहाँ पे 2 साल 4 साल, उसका 4 बीमारी आ जाएगी। लेकिन एक जो बीमार इंसान है, जिसका इम्यूनिटी कम है, जिसका लंग्स का प्रॉब्लम है, रेस्पिरेटरी इश्यूज है, उसको आप पहाड़ों में ले जाओ जहां पे पॉल्यूशन नाम का चीज जीरो है, उसका आधे बीमारी ऑटोमेटिकली ठीक हो जाए, उसको दवाई की जरूरत नहीं है। सो पॉल्यूशन किल्स यू फ्रॉम आउटसाइड, पॉल्यूशन ऑल्सो किल्स यू फ्रॉम इनसाइड। इन्फ्लामेशन, ओके ये इतना सिंपल तो है नहीं, बट डिफरेंट टाइप ऑफ इन्फ्लामेशन, आपका गट इन्फ्लामेशन है, आपका न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा है, आपको एंडोक्राइनोलॉजिकल अल्सर्स हो रहा है, आपका कोलोन में इन्फ्लामेशन है तो कोलोन कैंसर होता है, ब्रेस्ट कैंसर होता है फीमेल में, फिर आपका व्हाट यू कॉल इट अट्रियल इन्फ्लामेशन होता है। तो ये सबसे आपका सारे मेजर मेजर क्रॉनिक इश्यूज होता है। तो
हमें इन्फ्लामेशन को टेस्ट करते रहना चाहिए, जो एक इन्फ्लामेशन टेस्ट होता है HSCRP, और देखना चाहिए इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से 3 से नीचे होना चाहिए, कहीं कहीं पे बोलते 5 से नीचे होना चाहिए। इफ यू कैन कीप इट बिलो 1, नथिंग लाइक इट। मेरा एग्जाम्पल 12 था इन्फ्लामेशन 6 साल पहले, टुडे इट इज लेस देन 1, 0.8। अल्कोहल वेरी एंड नाइस. एब्सोल्युटली से अल्कोहल एंड स्मोकिंग ऑल्सो कंट्रीब्यूट्स टू दैट, शुगर कंट्रीब्यूट्स टू दैट, ग्लूटेन कंट्रीब्यूट्स टू दैट, डीप फ्राइड फूड कंट्रीब्यूट्स टू इन्फ्लामेशन। सो देर आर फूड्स। अभी हम इस चीज को ज्यादा ये नहीं करते, इसके अंदर कोई जाना नहीं चाहता, क्योंकि अगर मैं इसको एड्रेस करूंगा, मेरा फेवरेट खाना तो भाई मेरे को कचौड़ी खाना बंद हो जाएगा, मेरा छोले भटोरे खाना बंद हो जाएगा, मेरा तला हुआ यू नो दैट वट एवर। सो दिस इज हाउ वी नीड टू एड्रेस इट, ऐसा नहीं है। बिल्कुल ठीक कहा आपने. बिल्कुल एग्री करते हैं हम आपकी इस बात से. और बाकी ये तो रही एक तरह से न्यूट्रिशन और डाइट और आपका बेसिक फूड जो होता है उसको लेकर हमारी हेल्थ पे बात. अभी लोग फिर सीधे सीधे वेट लॉस का मतलब वेट लॉस फैट लॉस वर्ड जो यूज करते हैं उस पे ये पूछते हैं कि अगर हम देखो, मैं किसी को ये नहीं बोलूंगा कि आप एक्सरसाइज नहीं करिए, चाहे आप मोटे हैं चाहे आप पतले हैं, एक्सरसाइज मस्ट करनी जरूरी है. लेकिन कुछ लोगों का क्वेश्चन है कि फैट लॉस के टाइम पे क्या जरूरी है हमें वर्कआउट करना? ओके, अगेन दिस इज अ बिग मिथ, और इस मिथ का पूरा फायदा उठाते हैं जिम ओनर्स। ओके, क्योंकि जिम ओनर का पता है कि लोगों के दिमाग में ये घुसा हुआ है कि भाई वर्कआउट नहीं करोगे तो वेट लॉस नहीं होगा, और लोगों के दिमाग में ये घुसा हुआ है कि मुझे तो वेट लॉस करना है। ठीक है, तो बस जिसको जो चाहिए वही चीज बेचो। ठीक है, और मेरे को बताओ जिम जाके कितने लोग पतले हो गए और सस्टेनेबल उसको मेंटेन कर रहे हैं। पहली बात तो आपको पतले नहीं होना है, आपको वेट लॉस नहीं करना है, आपको सिर्फ फैट लॉस करना है। यू हैव टू गेट इनटू शेप। मसल नहीं होगा तो शेप में कैसे आओगे? ठीक है, खाली धन्यवाद. वेट लॉस हो जाने से तो आप शेप में नहीं आओगे ना। सो यस, एज यू राइटली सेड, एक्सरसाइज इज डेफिनेटली पार्ट ऑफ एनी हेल्दी लाइफस्टाइल। ओके, बिकॉज आवर बॉडी इज नॉट मेंट टू सिट आइडियली, आवर बॉडी इज मेड टू बी एक्सर्टेड। वी नीड टू एक्सर्ट आवर बॉडी। आवर मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम उतना स्ट्रांग बनता है जितना आप उसको एक्सर्ट करोगे, उसके ऊपर प्रेशर डालोगे, ओवरलोडिंग करोगे तभी। सो एक्सरसाइज इज गुड फॉर योर फिजिकल बॉडी टू अचीव ए गुड शेप, गुड बॉडी स्ट्रेंथ, स्टेमिना, मसल्स, ये है। डेफिनेटली इट इज नॉट ए वेट लॉस टूल। अगर ये होता तो लोग सालों साल जिम जाके इतने बड़े पॉट बेली लेके नहीं घूम रहे होते। सो योर फैट इश्यू इज समथिंग टू डू विथ योर बायोकेमिस्ट्री इनसाइड योर बॉडी, एंड योर बॉडीज बायोकेमिस्ट्री इज चेंज बेस्ड ऑन व्हाट यू आर पुटिंग इनसाइड योर माउथ। ओके, एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज करने से मसल बिल्ड होंगे, स्ट्रेंथ होएगा, यू फील गुड फैक्टर आएगा, बहुत सारे हैप्पी हॉर्मोन्स आएंगे, ये आपका स्किन में नजर आएगा, स्किन बेटर होगा। बट ये इल्यूजन से बाहर आ जाना चाहिए कि भाई एक्सरसाइज इज ए वेट लॉस टूल। नो, तो बेसिकली अभी जिम के बारे में मैं बताना चाहूंगा. जिस तरह से लोग सोचते हैं या उनके डॉक्टर एडवाइस करते हैं, उनको सजेस्ट करते हैं कि आप जिम जाइए, स्पेशली डॉक्टर पे बात कर रहा हूं ये मैं, कि आप जिम जाइए, लेकिन जिम में वो चीज करने के लिए सजेस्ट करते हैं. डॉक्टर किसी तरह का कोई फिटनेस कोच नहीं है. डॉक्टर बहुत एब्सोल्युटली बेहतर है अपने काम में, लेकिन जिम में आने के बाद एक कोच को, एक स्पेशल स्पेशली एक स्पेशल पॉपुलेशन कंडीशन कोच को जो कि सर्टिफाइड है, उसको बहुत बेहतर मालूम होता है कि अगर रहे हैं तो जिम में आके सिर्फ आपको 10 मिनट 20 मिनट पसीने बहाने हैं, वॉक करनी है. बहुत सारी जिम्स में मैंने काम किया है, उसमें लोग आते हैं वो क्या कहते हैं कि एसी बंद कर दो क्योंकि हमारे डॉक्टर ने बोला है आपको स्वेट करना है, स्वेट करना है. व्हाट द स्वेट करना है, ये क्या मतलब है स्वेट करना है? मतलब कंबल लो और छत पे चले जाओ और कुछ भी करो, व्हाट करोगे आप? मैं तो उनको समझाना बड़ा मुश्किल होता है. मतलब समझा तो देते ही हैं, आज नहीं तो कल उनको समझ में आता है. जैसे जैसे उनकी प्रॉब्लम बढ़ने लगती है फिर वो धीरे धीरे समझने आ जाते हैं. तो उनको ये समझाना बड़ा भारी होता है क्योंकि डॉक्टर ने एडवाइस किया है कि नहीं, आपको कुछ नहीं करना है जिम में, आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आप जिम में जाएं और पसीने बहाएं. तो पसीने बहाने के वो सोर्स ढूंढते, कहां कहां से पसीने बहा सकते हैं हम जिम के अंदर.
ट्रेडमिल पे वॉक करते रहते हैं कि एक दो दो तीन तीन घंटे, और उससे उनका न्यूट्रिशन वैसे ही खराब है। न्यूट्रिशन अच्छा होता तो शायद डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ता, ठीक है। एग्जैक्टली तो इतनी से मसल ड्रॉप होता है ना उनका कि वो प्रॉब्लम जिससे जूझ रहे हैं वो बढ़ती है, कम नहीं होती। और फिर जिम जब जाते हैं तो जिम में एक मतलब ये सारे में ये जरूर गाते हैं, हम जिम जा रहे हैं, हम जिम जा रहे हैं, न्यू शू ले लिए, न्यू ट्रैक पैंट ले ली, तो इस तरह से बिहेव करते हैं, एक्चुअल एथलीट हैं। लेकिन जिम में आप करते क्या हो ये भी मैटर करता है, ये मैटर नहीं एक्चुअली करता कि जिम जाते हो, जिम में करते क्या हो एक्चुअल मैटर वो करता है। लोग लोग जो समझते हैं ना, कुछ लोग ऐसे हैं कि मैं पसीना बह रहा है तो फैट बर्न हो रहा है। फैट बर्न का अगर सही में बॉडी में फैट बर्न हो रहा है, इसका पहला इंडिकेशन है फैट ब्रेक्स डाउन टू फैटी एसिड्स व्हिच ब्रेक्स डाउन टू कीटोन्स। बॉडी में कीटोन राइट आता है तो आपका हंगर खत्म होता है, आपका भूख लगना बंद हो जाता है। एंड सेकेंड थिंग, आपका मुंह का स्वाद खराब होता है, आपको थोड़ा फ्रूटी स्मेल आता है। सो ये चीजें होती है एंड यू डोंट फील लाइक ईटिंग। ओके, सो ये है फैट लॉस। फैट लॉस पसीना बहाने से कुछ नहीं होता है। पसीना बहना एक बॉडी का होम्योस्टेसिस स्ट्रेस स्टेज कहते हैं, जिसे बॉडी अपना टेम्परेचर मेंटेन करता है। ठीक है, राइट तो होम्योस्टेटिक स्टेट जो होती है वो मतलब होम्योस्टेटिक स्टेट होती है जब हम नॉर्मल हैं, तो जैसे हम नॉर्मल मोड से आउट होते हैं उसको होम्योस्टेटिक स्टेट से आउट होना कहते हैं। तो वहां पे बॉडी अपने आप को नॉर्मल करने के लिए स्वेट भी करती है और ब्रेथलेस होते हैं हम, वो उसी उसी का मतलब एक पार्ट है। होम्योस्टेटिक स्टेट पे राइट। बॉडी अनकंफर्टेबल जोन में जाते ही बॉडी का काम होता है उसको कंफर्ट जोन में अलाए। हमारे शरीर को इतना अच्छे से डिजाइन किया है ऊपर वाले ने, नेचर ने, कि वो ऐसी ऐसी चीजें करने लगता है हमारे शरीर में जैसे हम अनकंफर्टेबल जोन में जाने लगते हैं, कि जल्दी से जल्दी बॉडी रिपेयर हो, उसके लिए बॉडी स्वेट भी करेगी, तो हार्ट बीट भी तेज हो जाती है हमारी, हमारी ब्रेथ भी तेज हो जाती है, और भी बहुत सारी चीजें होती हैं जो कि आप सभी को मालूम ही होगा। रनिंग करके देखिए, अगर नहीं मालूम है तो वो मालूम पड़ जाएगा, राइट। तो राइट, सत्यजीत सर, हम आज इस सेशन को यहीं पे रैपअप करेंगे, ठीक है। और मुझे लग रहा था कि हम 1 घंटे का ही सेशन रखने वाले हैं, लेकिन मुझे पता ही नहीं चला कब कब में 1 घंटा 20 मिनट तक ले गए हम, राइट। ठीक है। तो बाकी ऑडियंस भी हमारे साथ जुड़ी ही हुई है। एंड इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस प्लीज आस्क, वी आर गोइंग टू रैप अप। इफ देयर आर एनी क्वेश्चंस प्लीज गेट बैक टू अस। प्लीज फॉलो सत्यजीत ऑन ट्विटर। यू कैन ऑल्सो फॉलो अस ऑन रोबो वाइब्स। एंड इफ यू नीड एनी सॉर्ट ऑफ न्यूट्रिशन काउंसलिंग, व्हाट इज द बेस्ट थिंग फॉर यू टू डू, प्लीज फॉलो अस, सेंड अस अ डीएम। वी आर अवेलेबल ऑन फेसबुक, वी आर ऑल्सो अवेलेबल ऑन इंस्टाग्राम। एंड हैप्पी न्यूट्रिमेंट वीक। वी आर एंडिंग विद सत्यजीत, सो दिस वॉज द लास्ट बिट ऑफ अस। वी आर ऑल्सो गोइंग टू कम अप विद अ लॉट ऑफ अदर थिंग्स रिलेटेड टू फिटनेस, लाइफ स्टाइल, न्यूट्रिशन, and a lot of other activities. So stay connected and stay tuned. And I see there are no questions as such, and the questions which were there have been answered. And I think it was a very fruitful session. Thank you for coming. Thank you, Rahul and Samara. And soon we shall do something more collaborative and, you know, a little more structured. So kisi ek pain area ko pakad ke, you know, we'll scrutinize that pretty soon. Yeah, definitely. आज हम हमारा हैप्पी न्यूट्रिमेंट वीक को एंड करना चाहेंगे सत्यजीत सर के साथ। तो बाकी आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू, व्यूअर्स जो भी हमें देख रहे हैं और जिन्होंने भी कमेंट्स किए, मैं उम्मीद करता हूं कि वो सभी की क्वेरीज जो भी हैं वो सॉल्व हुई होगी। अगर फिर भी नहीं हुई है, किसी तरह के कोई क्वेश्चन बाकी हैं, तो वो डायरेक्ट हमें मैसेज भी कर सकते हैं, हमें फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर यू को फॉलो कर सकते हैं। तो बाकी आज के लिए Thank you so much. Thank you for joining it. Please follow us and we'll see you soon shortly. Bye.